क्या आप भी मनाली का मजा जमशेदपुर में लेना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि जमशेदपुर में खुल गया है पहला स्नो पार्क, जो कि है हमारे PNM सिटी सेंटर मॉल के 2nd फ्लोर पे। तो देर किस बात की, आओ और बर्फीली मस्ती का मजा लो। स्नोफॉल, एडवेंचर और ढेर सारे राइड्स, बूट्स, ग्लव्स एंड जैकेट्स ये लोग प्रोवाइड करते हैं एंड दीज आर द चार्जेस। तो आइए और स्नो स्टॉर्म का मजा लीजिए। बाय बाय।